guys, today we're gonna talk about all the goodness which comes from Himalayan pink salt and also focus on this particular brand which is by nature. Himalayan pink salt तभी असली है जब उसमें 84 ट्रेस मिनरल है। तो जब भी आप जो भी ब्रांड का पैकेट ले रहे हो मेक श्योर कि आप हमेशा 84 ट्रेस मिनरल उसमें प्रेजेंट हो, वो देखो। आपका क्वेश्चन होगा कि क्यों खाए पिंक सॉल्ट, क्यों ना खाए टेबल रेगुलर सॉल्ट जो मार्केट में मिलता है। सॉल्ट इज मेड अप ऑफ 2 इलेक्ट्रोलाइट्स, सोडियम एंड क्लोराइड, एंड सोडियम बदनाम है मार्केट में, आप गूगल में पढ़ सकते हो। फॉर ऑल द गुड रीजंस सोडियम बदनाम हो चुका है। रेगुलर टेबल सॉल्ट सिटिंग बिसाइड योर प्लेट may not be as healthy as you think, rather it has become a commercial factory made product. Also guys, जो salt होते हैं it goes through intense bleaching and refining which strips away most of its nutritional value. गाइज वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के गाइडलाइंस के हिसाब से एडल्ट शुड लिमिट देयर सॉल्ट इनटेक लेस देन 5 ग्राम्स, मतलब कि 1 टीस्पून जितना पर डे। बट गेस व्हाट, हम लोग कितना ज़्यादा नमक खा लेते हैं मिक्सचर में, चिप्स में एंड ऑल दी रॉन्ग जंक फूड आइटम्स जो हम लोग इनटेक करते हैं उसमें बहुत ज़्यादा नमक, 1 चम्मच से तो बहुत ज़्यादा नमक खा लेते हैं हम लोग। भी आप देख लो, अगर ऐसे ही दाल चावल सब्जी एंड ऑल जो बनता है उसमें भी हम लोग नमक डालते हैं तो 1 चम्मच से तो ज़्यादा ही नमक हम लोग एक दिन में खा लेते हैं, विच इज़ नॉट एट ऑल हेल्दी एंड कॉजेज ब्लोटिंग एंड अदर प्रॉब्लम्स जैसे कि हाई ब्लड प्रेशर एंड जो भी सारी बीमारियां जो एक्स्ट्रा नमक खाने से हो जाती हैं। अब अगर पिंक सॉल्ट की बात करो गाइस तो बहुत ज़्यादा कंसनट्रेटेड होता है, बिल्कुल छोटू सा स्प्रिंकल कर दो एंड आपको नमक वाला टेस्ट आ जाता है। बहुत ज़्यादा नमक आपको डालने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं होती है। पिंक सॉल्ट बहुत ज़्यादा ही नमकीन होता है एंड इट इज़ नेचुरली रिच इन आयोडीन plus 84 other minerals. It also has a eye-catching pink color and is due to the presence of iron oxide. Pink salt is derived from the natural deposits found in Himalayan foothills and the Punjab region of Pakistan. Guys, पाकिस्तान में ही पिंक सॉल्ट होते हैं एंड वहीं से असली वाला आपको मिलता है और कहीं से नहीं मिलता है। मैंने तो पाकिस्तान का ही सुना है बस। पिंक सॉल्ट इज नेचुरल एंड अनप्रोसेस्ड एंड विच इज वाई इट इज कंसिडर्ड टू बी द प्योरेस्ट सॉल्ट ऑन अर्थ, एंड इसलिए हम लोगों को भी पिंक सॉल्ट ही खाना चाहिए क्योंकि उसके अमेजिंग हेल्थ बेनिफिट्स है जिनके बारे में मैं अभी बताऊंगी और कैसे कैसे लेना है वो भी बताऊंगी। ये वाला पिंक सॉल्ट बाय नेचर ब्रांड का है एंड ये बहुत अच्छा ब्रांड है गाइस, मुझे बहुत पर्सनली अच्छा लगा। ये वाला बहुत ज़्यादा ही नमकीन है और इसका प्राइस है ₹160 फॉर द अमाउंट ऑफ 400 ग्राम्स विच इज़ क्वाइट अफोर्डेबल। और जो भी पिक्चर्स एंड डिटेल्स है वो मैंने अटैच कर दिया है, सो आप उसको पढ़ लेना, उस पर टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। द बेस्ट वे टू एक्सपीरियंस द बेनिफिट्स ऑफ हिमालयन सॉल्ट इज टू मेक सोल वाटर गाइस, एंड सोल वाटर बनाने के लिए आपको चाहिए होगा एक ग्लास जार चाहिए होगा, मेटल का कोई भी बर्तन ना ले, उसमें आप 1/4 हिमालयन पिंक सॉल्ट डालें और फिल्टर्ड वाटर डालें एंड उसको वुडन स्पून से मिला दें अच्छे से एंड उसको रात में पूरा अच्छे से कवर करके ओवरनाइट तक छोड़ देना है। नेक्स्ट मॉर्निंग यू विल सी कि जो पानी है नमक से सेपरेट हो गया और नीचे में नमक का रेसिड्यू खूब सारा बाकी रहेगा। नाउ ये वाला जो पानी है इसका आपको 1 टीस्पून निकालना है और 1 ग्लास पानी में आपको इसको मिक्स करके अच्छे से इस पानी को पी लेना है on your empty stomach. Drinking this water helps in balancing the pH level in the body, flushes out toxin and also improves your energy और आपको keeps you hydrated at all times. This salt also regulates blood sugar and hormonal balance. तो अगर आपको PCOD and menstrual issues होते हैं तो इससे वो ठीक हो सकते हैं। ऑल्सो प्रॉपर फ्लो ऑफ फ्लूइड्स रहता है इन योर बॉडी। प्लस गाइज अगर आपको इंसुलिन सेंसिटिविटी है तो उसमें हेल्प करता है और जो सडन शुगर स्पाइक्स हो जाता है बहुत जन में तो उसको भी ये प्रिवेंट करता है। फूड डाइजेशन में भी हेल्प करता है गाइज। ऑल्सो सॉल्ट थेरेपी के बारे में अगर आप पढ़े हो तो ये रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स में भी हेल्प करता है। ऐसे स्टडीज हैव शोन गाइज कि सॉल्ट में एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज है जो कि आपके लंग्स को क्लीन करता है एंड साइनस में भी रिलीफ मिलता है। नाउ ये जो सॉल्ट है ये डिफरेंट ग्रेन साइज में अवेलेबल है, बट बाय नेचर का जो हिमालयन पिंक सॉल्ट है वो इस तरीके छोटू ग्रेन में अवेलेबल है जो कि बहुत सही है, इसलिए आई प्रेफर दिस ब्रांड क्योंकि इसको कुकिंग में खाने में ईजियर रहता है। वैसे बहुत बड़े बड़े चंकी रॉक वाले भी पिंक सॉल्ट मिलते हैं जिसको क्रश करके यूज़ करना पड़ता है, तो बेटर है कि आप यही वाला ब्रांड ले लो एंड ऑफकोर्स इतना ज़्यादा क्वान्टिटी में मिलता है और काफ़ी अफोर्डेबल है। पिंक सॉल्ट गाइस वेट लॉस में भी हेल्प करता है, दिस इज़ द मोस्ट इंपॉर्टेंट रीज़न क्योंकि मैंने इसको इंक्लूड किया अपने डाइट में। ये जो है ब्लोटिंग में हेल्प करता है। अगर आप नॉर्मल नमक खाते हो तो क्या होता है कभी कभी आपका बॉडी एकदम फूला फूला सा लगता है, पेट एकदम बड़ा बड़ा सा हो जाता है एंड उसके बाद आप सोचते हो कि क्या हो गया मेरे को, तो वैसे कुछ मेरे साथ भी हो रहा था एंड देयरफॉर ये ब्लोटिंग में डेफिनेटली हेल्प करता है बिकॉज मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है। आप नॉर्मल नमक का खाना खाओगे तो वो आपके बॉडी में ना वाटर को रिटेन करता है। प्लस अगर आप डेस्क जॉब करते हो एंड आपका पेट बाहर आ
आ गया और अगर आप एक्सरसाइजेस भी कर रहे हो और पेट अंदर जा ही नहीं रहा, पेट फूल गया है, तो आई वुड रिकमेंड कि यूज़ दिस सॉल्ट, ये सॉल्ट खाएं और आपका पेट भी अंदर हो जाएगा, कम हो जाएगा. सो डेफिनेटली चेक दिस आउट गाइज, एंड ऑफ कोर्स यू कैन थैंक मी लेटर. गाइज मैंने ट्रू एलिमेंट का फ्लैक्सीड पे भी एक वीडियो बनाया जिसमें बहुत डिटेल में सारी बातों को समझाई हूँ. प्लस ये बहुत अच्छा ब्रांड है और अफोर्डेबल ब्रांड है, तो इसका वीडियो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी. सो इफ़ यू वांट टू चेक इट आउट, डू चेक इट आउट बिकॉज ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल एंड वैल्यूबल चीज़ है जिसको आप अपनी डाइट में ऐड कर सकते हो. So that's all about this video guys, and pink salt definitely is a healthier choice than the regular table salt. I hope you found this video to be informative and you enjoyed it, and if you like this video guys, do not forget to hit like, share and subscribe to Cherry and the Crazy Ideas. Thank you so much for watching. Bye bye.